हेलो एवरीवन, वेलकम टू केबीसी क्लासेस। आज हम एनसीईआरटी एक्सरसाइज 3.6 क्वेश्चन नंबर 2 डिस्कस करने जा रहे हैं। यह क्वेश्चन कहता है रितु कैन रो डाउन स्ट्रीम 20 किलोमीटर इन 2 hours एंड अप स्ट्रीम 4 किलोमीटर इन 2 hours. Find the speed of rowing in still water and the speed of the current. अब एक चीज समझिए, जहां जहां में कंफ्यूजन है, सबसे पहले हम उन 2 पॉइंट्स को 3 पॉइंट्स हैं उसको क्लियर करते हैं, फिर इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन में चलेंगे। डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम में कंफ्यूजन होता है, तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आप बस सीधा सिंपल वे में सोचिए क्या कि वाटर का फ्लो किधर होगा, ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर? किधर होगा? पानी वाटर कभी नीचे से ऊपर फ्लो करता है क्या? नहीं करता। वाटर का फ्लो किधर होगा? ऊपर से नीचे। मींस व्हाट? डाउन स्ट्रीम। डाउन स्ट्रीम मींस व्हाट? इन द डायरेक्शन ऑफ करंट। करंट की डायरेक्शन का मतलब है डाउन स्ट्रीम, और अप स्ट्रीम मतलब क्या? करंट के अपोजिट डायरेक्शन। ठीक है, इन द डायरेक्शन ऑफ करंट दैट इज डाउन स्ट्रीम एंड अप स्ट्रीम इज व्हाट? करंट के अपोजिट डायरेक्शन में। ठीक, ये 2 वर्ड आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात कि स्पीड, अगर बोट रो हो रहा है या कोई आदमी खुद ही स्विमिंग में है, स्विम कर रहा, तो स्पीड किसका बढ़ेगा? बोट का स्पीड बढ़ेगा या करंट का स्पीड बढ़ेगा? ऑब्वियसली बोट का स्पीड बढ़ेगा। बढ़ाने का काम कौन करेगा? बोट बढ़ाएगा अपना स्पीड या स्ट्रीम बढ़ाएगा? स्ट्रीम बढ़ाएगा स्पीड, या स्ट्रीम घटाएगा? करंट बढ़ाएगा या करंट घटाएगा? है ना? तो हमेशा ही बोट के स्पीड में करंट के स्पीड को ऐड करना है और बोट के स्पीड में करंट के स्पीड को माइनस करना है। ये बात हमेशा ध्यान रखना। क्या कि जब भी हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करने की बात करेंगे तो स्पीड जो बढ़ाने घटाने का काम करेगा, जो बढ़ाएगा उसको ऐड करेंगे, जो घटाएगा उसको माइनस करेंगे। मींस करंट के स्पीड को ऐड करना है, करंट के स्पीड को माइनस करना है। ठीक, तो अब सबसे पहले अब हम इसके सॉल्यूशन पे आते हैं। तो रितु कैन रो इन स्टिल वाटर। ओके, तो स्टिल वाटर में उसका स्पीड क्या है? ठीक, तो यहां पे हम रेट कर लेते हैं। Let the speed of rowing in still water, right? इसको हम लेट कर देते हैं। यहाँ किलोमीटर आर की चर्चा की हुई है, आराम से आप लेट कर सकते हो x किलोमीटर पर आवर। ओके, एंड स्पीड ऑफ करंट हम रेट कर देते हैं y किलोमीटर पर आवर, एंड द स्पीड ऑफ करंट इज व्हाट? y किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम क्या स्पीड होगी वो यहां पे लिखते हैं। स्पीड इन डाउन स्ट्रीम। क्या होगा? डाउन स्ट्रीम मतलब क्या? करंट के डायरेक्शन में वाटर ऊपर से नीचे फ्लो करेगा, हमेशा ध्यान रखना है। डाउन स्ट्रीम करंट के डायरेक्शन में गया, बढ़ाने घटाने का काम कौन करता है? करंट करता है। किसको बढ़ाएगा? रितु के स्पीड को बढ़ाएगा। कितना बढ़ाएगा? ये हो गया क्या हमारा x प्लस y किलोमीटर पर आवर। नहीं, इसका अपना स्पीड और प्लस करंट का स्पीड। ठीक, तो जब भी ऐड करेंगे या माइनस करेंगे, करंट के स्पीड को ऐड करेंगे, करंट के स्पीड को माइनस करेंगे। ठीक, स्पीड इन अप स्ट्रीम, ये क्या हो जाएगा? x माइनस y किलोमीटर पर आवर। क्लियर? हमारा स्पीड मिलकर तैयार है।
अब डिस्टेंस देखिए, डिस्टेंस का है डाउन स्ट्रीम 20 किलोमीटर जाना है, अप स्ट्रीम 4 किलोमीटर आना है, टाइम दोनों में ही 2 आवर्स का है। ठीक है, टाइम दोनों में 2 आवर्स का है, मतलब क्या, दोनों में इक्वल टाइम लग रहा, टाइम को कंपेयर करते हैं। डिस्टेंस पता हमें, स्पीड पता, दोनों कंडीशन में। अब टाइम फाइंड करते हैं। ठीक है, टाइम टेकन टू रोड downstream okay, downstream 20 kilometer, time equal to what, time equal to what, distance by speed, speed by distance, speed into distance क्या होता है, distance टाइम स्पीड में चलिए तो थोड़ा सा चलते हैं, डिस्टेंस इक्वल टू स्पीड इनटू टाइम होता है। हमें क्या चाहिए, टाइम चाहिए, टाइम इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस बाय स्पीड होता है, तो डिस्टेंस बाय स्पीड फाइंड करते हैं हमें। ठीक, तो डिस्टेंस कितना, 20 किलोमीटर बाय स्पीड क्या है, डाउन स्ट्रीम की चर्चा किया बाबा, डाउन स्ट्रीम में आप देखो आपका स्पीड कितना है, x प्लस y, यहां पर हम लिखेंगे x प्लस y दिस, इतना आवर्स आपको लग गया डाउन स्ट्रीम 20 किलोमीटर जाने में। ठीक है, टाइम टेकन टू रो अप स्ट्रीम कितना किलोमीटर, अप स्ट्रीम में कितना किलोमीटर जाना, 4 किलोमीटर, 4 किलोमीटर। अगेन डिस्टेंस बाय स्पीड, डिस्टेंस इज 4 किलोमीटर, स्पीड इज व्हाट, x माइनस 1 किलोमीटर। ठीक है, यहां पे दोनों ही टाइम इक्वल है, यहां पे ये हमारा टाइम है ना, इसीलिए ये आवर्स हो जाएगा। ठीक, दोनों ही टाइम इक्वल है, दोनों 2 आवर्स है, दोनों 2 के इक्वल हम कर सकते हैं। ठीक है, दिस वन इक्वल टू 2 आवर्स, दिस वन इक्वल टू 2 आवर्स, यहां भी 2 घंटा लगेगा, यहां भी 2 घंटे लगेगा। ठीक है, अब इसको दोनों को हम सॉल्व करेंगे, दोनों ही दो इक्वेशन मिलकर आएगा, सामने निकल कर आएगा। ठीक है, according to question 20 bar x plus y equal to 2, this implies x plus 2 क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, 2 into x plus y equal to 20 means x plus y equal to what, 20 by 2, that is 10, right, this implies x plus y equal to 10, ये हमारा इक्वेशन नंबर 1। ठीक है, अब दूसरा हमारा क्या है, 4 by x minus y equal to again 2, also 4 by x minus y equal to 2, this implies, फिर से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, 2 into x minus y equal to 4, this implies x minus y equal to 4 by 2, that is 2, this implies x minus y equal to 2, इक्वेशन नंबर 2। ठीक, अब इसको आप देखो किस मेथड से सॉल्व करना आपको आसान लगा। 3 मेथड आपने पढ़ा है, जिस मेथड से आपको आसान लगे आप उसी से करिए। मैं इसे एलिमिनेशन मेथड से कर देगा। ठीक है, इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को ऐड करने जा रहे हैं। एडिंग इक्वेशन 1 एंड 2, हाँ, अब आप सोचोगे कि कैसे समझ गया भाई ऐडिंग करना है। हाँ, अब यहाँ देखो हमने क्या कहा था कि एलिमिनेशन मेथड के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है कि किसी एक वेरिएबल का कोफिशिएंट सेम होना चाहिए। यहां भी y का 1, y का 1, x का 1, x का 1। दूसरी चीज, जब कोफिशिएंट सेम हो जाए तो अपोजिट साइन चाहिए होता है, यहां ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है। अगर हम इसे ऐड करेंगे तो y हमारा इससे एलिमिनेट हो जाएगा, तो हम इसे इसीलिए इसको ऐड करेंगे।
x plus y equal to 10 and x minus y equal to 2। जब हम इसको ऐड करेंगे तो y एलिमिनेट होगा, बचेगा क्या 2x equal to 12 means x equal to 12 by 2 that is 6। And what was x? What was x? X was the speed of rowing in still water. Okay, Ritu is rowing, and that's why the speed of rowing in still water is what? 6 kilometer per hour. Okay, and y का वैल्यू फाइंड करते हैं किसी एक इक्वेशन में x का वैल्यू पुट कर दीजिए। किसमें पुट करो? 1 में 2 में किसी एक में पुट कर सकते हैं। तो पुटिंग x equal to 6 in equation 1 we have, what do we have? X plus y equal to 10 means x is what? 6 plus y equal to 10 means y equal to what? 10 minus 6 that is 4। okay, अब क्या करना है? जो हमारे पास हमने लेट किया था x और y उसको लिख देना है। hence speed of rowing in still water was x, and what is the value of x? 6 kilometer per hour। okay, and speed of current was what? y kilometer per hour। And what is the value of y? 4 means 4 kilometer per hour। this is your answer। ठीक है, and this is the complete solution of the question, right? so इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए आप मेनली ध्यान देंगे डाउन स्ट्रीम अप स्ट्रीम। दूसरी बात, कंपैरिजन किसका दिया है? डिस्टेंस का दिया है, हम डिस्टेंस को कंपेयर करेंगे। टाइम का दिया है तो टाइम को कंपेयर करेंगे। इसमें और भी क्वेश्चंस को आप कीजिए, जहां परेशानी होती है मुझे बताइए, मैं आपको आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन प्रोवाइड करूंगा। कीप प्रैक्टिसिंग।